ओके, लेट्स स्टार्ट विथ लाइन ग्राफ्स एंड लीनियर ग्राफ्स. नाउ व्हाई दिस चैप्टर इज रिलेवेंट टू यू गाइस इज बिकॉज यू नो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री. नाउ है ना, यू नो व्हाट आर ग्राफ्स, यू नो हाउ टू प्लॉट पॉइंट्स ऑन ग्राफ्स, कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं इसके बारे में तुम्हें नॉलेज है. दैट्स व्हाई दिस चैप्टर बिकम्स रिलेवेंट नाउ. सो पहले हमने इंट्रोडक्शन टू कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री किया, नाउ वी आर डूइंग लाइन ग्राफ्स ग्राफ्स एंड लीनियर ग्राफ्स. ठीक है, सो दे बोथ आर वेरी मच रिलेवेंट टू यू नाउ. एंड वन गुड थिंग अबाउट दीज चैप्टर्स इज दैट इन क्लास 9th देर आर सम टॉपिक्स एंड चैप्टर्स विच इज एग्जैक्ट रिपीटेशन ऑफ वॉट यू आर लर्निंग है. जैसे क्लास 9th में देर इज अ चैप्टर 4, आई थिंक चैप्टर नंबर 4, विच इज कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री. इनफैक्ट मैंने जो तुम्हें वीडियो लेक्चर दिया था वो उसी का था. सो तुम्हें 9th का सिलेबस ऑलरेडी पता है कि क्या होने वाला है वहाँ पे. इफ़ यू नो द बेसिक्स ऑफ कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री मीन्स यू कैन टेक इट फर्दर. तो दिस इज दैट काइंड ऑफ यू नो टॉपिक वेयर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री इज गोइंग टू बी यूज. ऑल्सो ऑन बेसिस ऑफ दिस पर्टिकुलर टॉपिक देर इज वन पार्ट इन फिजिक्स इन क्लास 9th. क्लास 9th में जो फिजिक्स है उसमें एक चैप्टर है मोशन. इन दैट चैप्टर यू हैव टू प्लॉट ग्राफ्स. सो दैट इज नोन एज ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ मोशन. एंड यू यूज वॉट एवर यू आर गोइंग टू लर्न इन दिस चैप्टर यू विल यूज इट देयर प्लस सम मोर थिंग्स. सो दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग चैप्टर दैट वे. सो वॉट इज अ लाइन ग्राफ? लाइन ग्राफ displays data that changes continuously or over a period of time. Location of a point तो तुम्हें सिर्फ उस point की location बताता है. But just imagine if the location is continuously changing. Will there be one point? No. There'll be many point. So if the location is changing with time, then at 0 seconds, maybe location of a point is A, at 1 second it will be B, at 3 seconds it will be C, and so on. So that means you will get multiple points, and if you join all the points, you will get a line. So line graph is nothing but locating multiple points on a graph paper and joining them with a straight line. That becomes a line graph. So basically what you should know, plotting a point. If you all know what is plotting a point, line graph is nothing. Very simple. Right? For plotting a point, what you should know? The coordinates of a point. Which types of coordinates are there? Two coordinates. X coordinate, Y coordinate. X coordinate ka dusra naam kya hai? Abscissa. Y coordinate ka? Ordinate. Without a C. Ordinate. So if you know this much, you can easily plot. तो यहां भी वो लोग x और y नहीं बोलेंगे. इन दिस चैप्टर दे विल गिव यू डेटा लाइक दिस. डू यू सी द डेटा इन फ्रंट ऑफ यू? द फॉलोइंग टेबल गिव्स द ग्रोथ ऑफ अ चाइल्ड, ग्रोथ चार्ट ऑफ अ चाइल्ड. यस नॉट अ बार ग्राफ. अगेन आई विल टेल यू, यू हैव टू draw these points as a coordinate. So one point, two point, three points, and join all the points with a line, not a bar. This has nothing to do with bar graph, but it can also be represented with the help of a bar graph. But bar graph is different, line graph is absolutely different. What we are learning right now is line graph, not bar graph. Theek hai? That is the difference. Okay, so what is first quantity which we know? Age in years. What is the other quantity? Height in centimeters. So what we do is we take one quantity as x coordinate and the other quantity as simple, and then we plot them where? On a graph paper. When we plot all these points on a graph paper, the location of each point joined with a straight line gives you the line graph. ठीक है, अब इसको प्लॉट करके मैं दिखाता हूं तुम्हें, फिर हम लोग ये जो क्वेश्चन है उसका आंसर लिखेंगे.
मैं दे दूं ग्राफ, तो जिसके पास नहीं है उसको मैं दे देता हूं, ठीक है? Wants a cup of Okay. So as I told you, we have to plot the data on a Cartesian plane. What do you observe about this data? Like, what is so peculiar about this data? What I think is, all the numbers in the given data are positive. All the x coordinates are positive. All the y coordinates are positive. Means your graph will be made only in first quadrant. You know what is first quadrant, right? The right top most part of the Cartesian plane. मतलब तुम्हारे graph paper पे तुम सिर्फ first quadrant बनाओगे तो more than enough. You don't have to draw the whole Cartesian plane. So let me make it for you. See, I have some ready-made things, but that's Yeah, I know. Very nice observation. Okay, so how to draw only the first quadrant? It's similar to, I think, drawing a bar graph or a histogram, you know. Yeah. Yeah. Do you see it? See, it looks like this on your graph paper. मैंने क्या किया पता है? ये left side से दो block छोड़ के जो dark line है उसके ऊपर line बनाई है y axis, और नीचे से दो block छोड़ के ऊपर बनाई है. तुम भी ऐसे कर सकते हो? Can you please plot it with me? एरो दे देना, वाई एक्सिस नाम दे देना, यहाँ पे एरो, एक्स एक्सिस, ये है तुम्हारा ओरिजिन. ठीक है, ये तुम्हारा लेआउट रहेगा. अब जब ग्राफ ड्रॉ करते हो ना, एक चीज ध्यान रखना. ये देखो, जो आज अभी सानवी के साथ हुआ है, यू हैव टू हैव अ लॉन्ग रूलर, लॉन्ग स्केल यू हैव, वो यूज करना है यार. देखो, नहीं तो कैसे लाइन के बीच में एक डिसरप्शन आ गया. ऑलवेज यूज अ लॉन्ग स्केल व्हाइल परफॉर्मिंग एनीथिंग ऑन अ ग्राफ, स्पेसिफिकली लाइन ग्राफ ड्रॉ करते टाइम.
इतना लिख लेना, और यहाँ पे कॉर्नर में, इन द टॉप राइट कॉर्नर यू विल राइट स्केल, स्केल ऑन एक्स एक्सिस 1 सेंटीमीटर इक्वल्स, ऑन वाई एक्सिस 1 सेंटीमीटर इक्वल्स। इक्वल्स के बाद खाली जगह छोड़ देना, हम लोग लिखेंगे क्या है। सो दिस स्केल हैज टू बी रिटर्न ऑन द टॉप राइट कॉर्नर लाइक दिस, इट्स कंपल्सरी। सिद्धार्थ तो आज आया क्यों नहीं? सिद्धार्थ सर, मम्मी घर लेट पहुंची तो मैं निकल नहीं पाया। हाँ, यस, तूने मुझे बताया सिद्धार्थ, प्लीज ऑन योर कैमरा। इतना लिखा, एंड ये लेआउट रेडी है तुम्हारा। सो दिस विल बी योर स्टैंडर्ड लेआउट फॉर ऑल द क्वेश्चंस। ये लेआउट तुम्हारा हर क्वेश्चन में चलेगा, ये पूरे चैप्टर में नहीं, 99%। कभी 1% में कुछ आ गया ऐसा तो वी डोंट नो, बट नहीं आता। यू ओनली यूज वन फर्स्ट क्वाड्रेंट वेयर ऑल द वैल्यूज आर पॉजिटिव। ठीक है, सो दिस इज द लेआउट। नाउ लुक एट द क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या बोलता है? एज इन ईयर्स, बच्चों की एज दी है और हाइट दी है उनकी सेंटीमीटर्स में, और उनके अगेंस्ट मुझे ग्राफ प्लॉट करना है। सो एक्स एक्सिस पे यू सी द नंबर्स, विच इज द स्मॉलेस्ट नंबर, विच इज द लार्जेस्ट नंबर। सो द नंबर्स आर रिलेटिवली स्मॉल, है ना? सी द गैप्स बिटवीन द नंबर्स, दे आर ऑल्सो लाइक टू, द गैप ऑफ टू। ये तुम्हें बहुत ही अच्छे से ऑब्जर्व करके जज करना पड़ेगा कि मैं मेरी स्केल क्या लूंगा एक्स एक्सिस के ऊपर। ओके, सो यू हैव अ सजेशन फॉर मी, वेरी गुड, आई एक्सेप्ट दैट सजेशन, बट आई वॉन्ट एवरी वन टू थिंक वॉट आई एम टेलिंग यू टू थिंक। What I want you to do is fit all the numbers from 2 to 10 on x-axis. So somebody, जैसे तुमने अभी मुझे बोला, somebody would do it like this. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. कोई ऐसे बोल सकता है, ठीक है? कोई बोलेंगे कि कोई बोलता है कि नहीं, ये नहीं करना है अपने को, वी कैन डू दिस। टू फोर सिक्स एट टेन। पर्सनली अगर तुम मुझे पूछो तो मुझे नहीं अच्छा लगा ये, क्यों पता है? अगर तुम पूरा ग्राफ देखोगे तो एक्स एक्सिस पे बहुत सारी जगह वेस्ट हो गई। शीरा, कैन यू सी दिस मच स्पेस इज वेस्टेड? नहीं, इरेज मतलब, सॉरी, स्केल को, स्केल ज्यादा ले लिया है या फिर उसका जो प्रॉपर यूटिलाइजेशन है स्पेस का वो नहीं हुआ है। सो मे बी यू नो वी कैन पुट इट लाइक दिस या आई एम कमिंग देयर। सो व्हाट वी कैन डू इज वी कैन मेक टू बॉक्सेस एज वन यूनिट, टू थ्री फोर फाइव, डोंट राइट एनीथिंग, सिक्स सेवन एट, प्रॉब्लम है, 10 तक नहीं आया। टेन पूरा बाहर चला जाएगा, तो ये भी सही नहीं है।
दिस इज नॉट राइट, क्योंकि फिक्स फिट नहीं होता है पूरा, तो इसको हटा देंगे। तो बेटर क्या है पता है, कि आई थिंक जीरो के बाद यहाँ पे मैं वन वन लिख दूंगा, फिर टू, फिर थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन। दिस इज ऑप्टिमल। ऑप्टिमल मतलब द बेस्ट आउट ऑफ ऑल द ऑप्शंस। ये सबसे ऑप्टिमल ऑप्शन जो मैं सिलेक्ट करूंगा। कोई बोलेगा कि सर हम लोग डायरेक्टली टू, फोर, सिक्स, एट, टेन ही लिख सकते हैं एक एक गैप छोड़ के, वो भी चलेगा। वही वही मैं बोल रहा हूँ, वो भी चलेगा, वो भी चलेगा। बट वाइल यू राइट द नंबर्स ऑन एक्स एक्सिस ना, बी वेरी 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 क्लियर एंड पर्टिकुलर अबाउट इट, बिकॉज वॉट एवर यू हैव रिटर्न तुम्हें ऊपर स्केल में मेंशन करना है। सो वॉट इज द स्केल ओवर हियर, कैन एनीवन टेल मी? 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 1 ईयर। ईयर क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक्स क्या डिनोट करता है? एज इन ईयर्स। तो 1 सेंटीमीटर के बाद एक्स पे तुम्हें क्या दिख रहा है? 1 दिख रहा है ना, तो दैट इज नथिंग बट 1 ईयर। ऑन एक्स एक्सिस 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 1 ईयर। या जस्ट लिसन टू मी, देन यू मार्क एवरीथिंग टूगेदर। अच्छा वाई एक्सिस पे देखो, y एक्सिस पे देर इज हाइट इन सेंटीमीटर्स। कैन यू टेल मी वॉट इज द मिनिमम नंबर एंड द मैक्सिमम? ओके, आई डोंट नो द प्रॉपर वर्ड फॉर इट, बट वी हैव समथिंग लाइक दिस किंक, अ ब्रेक और अ किंक, बट देर इज नो नीड ऑफ दैट। व्हाई यू थिंक देर इज अ नीड ऑफ अ ब्रेक और अ किंक? इन लाइन ग्राफ देर इज नो रिक्वायरमेंट ऑफ किंक। Tell me one way or one option with which I can plot these numbers clearly on y-axis. Yeah. Very good. I think I agree with you straight away. So what Tanush is saying, ke agar main ye ek box ke baad yahan pe 10 likhta hu, to kaam ho sakta hai. Kaise ho sakta hai? I'll tell you. See, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130. ऑलमोस्ट सब कुछ आ गया, सब कुछ, सारे नंबर 0 से लेके 130 तक। अब तुम बोलोगे कि सर हमारे पास तो एक नंबर है 75, कैसे प्लॉट करेंगे? किसके बीच में? 70 और 80 के बीच में, इफ यू सी, इफ यू जूम इन, यू विल बी एबल टू सी द फिफ्थ लाइन, दैट इज 71 72 73 74 75। दिस लाइन, डू यू सी दिस लाइन? दैट इज द लाइन ऑफ 75। तुम्हारे ग्राफ में भी तुम प्लॉट कर सकते हो, आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बट अभी रुक जाओ, अभी प्लॉट करने से पहले लेट अस फिगर आउट कि हमें कौन से नंबर्स को प्लॉट करना है। सो इफ यू हैव योर बुक इन फ्रंट ऑफ यू, यू विल हैव टू हेल्प मी विद द नंबर्स, ओके? मैं प्लॉट करूंगा उसको। सो व्हाट यू विल टेल मी, फर्स्ट एक्स एंड देन वाई। सो यू विल टेल मी 2 एंड 75, या 2, 75, then 4, 90, 6, 110, these are the coordinates which we are plotting, just like coordinate geometry. So 2, 75, is that the first number? Okay, just a moment, let me zoom in. 75 ka sirf line mark kiya maine, 2 yahan pe hai, 2 ki line mein upar jaunga, 75 mujhe yahan pe milega. So this is the first point, 2, 75. पूछा है वाई, तो वो लिखना पड़ेगा रीजन, ठीक है। 2, 75 करेक्ट, ओके। नेक्स्ट पेयर 4, 90, ठीक है। 4 की लाइन में ऊपर जाऊंगा, 90 मुझे मिल गया यहाँ पे,
सो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे नीचे कोऑर्डिनेट्स भी लिख दूंगा, 2,75, ठीक है, फिर यहाँ पे 4,90, नेक्स्ट 6,110, 6,110, 110 इज ओवर हियर, ओके, नेक्स्ट 8,120, ओके, नेक्स्ट 10,130, कर दिए प्लॉट सारे पॉइंट्स। नाउ यू हैव टू ज्वाइन देम विथ स्ट्रेट लाइंस। स्ट्रेट लाइंस मतलब एक स्ट्रेट लाइन नहीं होगी तो भी चलेगा, मल्टीपल स्ट्रेट लाइंस होगी तो भी चलेगा, जैसे भी होता है। तो व्हाट आई कैन सी फ्रॉम हियर इज, या One, two, three from down are in a straight line, then eight by one six, eight by one ten. देखते हैं, देखते हैं। नहीं, ओनली दीज टू आर इन स्ट्रेट लाइन, ठीक है। बिल्कुल नहीं, फिर ये है, स्टॉक मार्केट एब्सोल्यूटली, इट्स अ वे, इन्वॉल्व इट्स अ वे ऑफ रिप्रेजेंटिंग कंटिन्यूसली चेंजिंग थिंग्स, कंटिन्यूसली चेंजिंग, समझ रहे हो ना, तुम एवर ट्रांसफॉर्मिंग, तो स्टॉक मार्केट इज पार्ट ऑफ दैट। सो योर लाइन ग्राफ इज रेडी, सिंपल इजी। सॉरी, वी हैव रिटन द स्केल, हाँ, ऑन वाई एक्सेस वी हैव नॉट रिटन। व्हाट इज ऑन स्केल ऑन वाई एक्सेस? 10 सेंटीमीटर, नहीं, 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 10 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर, 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 10 सेंटीमीटर हाइट, दिस इज हाउ इट लुक्स, दिस इज वॉट यू हैव टू डू इन ऑल द क्वेश्चंस। इज इट इजी और डिफिकल्ट? इजी, पक्का? अब मैं आगे प्लॉट नहीं करूंगा, ये मैंने दिखाया बिकॉज आई नीडेड टू शो यू, एक्सप्लेन यू हाउ टू चूज स्केल, हाउ टू राइट इट, हाउ टू प्लॉट इट, हाउ टू ज्वाइन इट। या यू कुड हैव, नो, लिटिल बिट, या लिटिल बिट, जनरली जो नंबर है उसके मल्टीपल में होना चाहिए स्केल। सो यू कुड हैव टेकन 5, वुड यू? नो, 5 इट वुड फिट, थोड़ा बड़ा हो जाता बट इट वुड फिट, बट दिस इज ऑप्टिमल, आई फील दिस इज ऑप्टिमल। प्लॉटेड?
क्या हुआ, जूम इन करो। Done. Shall we go to the next? Achha, no, there are some questions in this. Now you have also drawn the graph, right? Chalo. Now from your graph, you will be able to answer these questions because graph makes a data very easy to be read. ठीक है, मतलब जैसे ही ग्राफ देखोगे कुछ क्वेश्चंस के आंसर तुरंत मिल जाएंगे तुम्हें. First question is, what was the height of the child at the age of 5 years? Wait, what was the height of the child at the age of 5 years? You may not, please put your hands down. तो यहाँ पे तुम कैसे इसका आंसर निकालोगे? बहुत इजी है ये. तुम्हें क्या करना है, तुम्हें पहले 5 years को लोकेट करना है. वेर इज 5 years ऑन एक्स एक्सिस? कैन यू सी 5 years ऑन एक्स एक्सिस? सॉरी, यू कैन सी, राइट? ओके, सो दिस इज वेयर 5 years इज. अब मैं एक मिनट, अब मैं क्या करूंगा, 5 years से एक डॉटेड लाइन, मैंने रेड लाइन बनाई है लेकिन तुम बनाओगे डॉटेड लाइन. डॉटेड लाइन बनाऊंगा ऊपर की तरफ. क्यों ऊपर की तरफ? क्योंकि मुझे ये 5 years वाली लाइन को ग्राफ को मीट करवाना है. किसको मीट करवाना है? ग्राफ को. सो यहां पे ये 5 years की लाइन ग्राफ को मीट कर रही है. कैन यू सी? सो मैंने क्या किया, ये 5 years की लाइन को ग्राफ को मीट करवाया एंड उसके ऊपर अपवर्ड एरो भी बना दिया. कैन यू सी एन अपवर्ड एरो? अच्छा, अब यहां से ये लाइन जहां पे ग्राफ को मीट कर रही है वहां से और एक लाइन बनानी है टूवर्ड्स लेफ्ट, टूवर्ड्स लेफ्ट, और तुम्हें इसको वाई एक्सिस को मीट करवाना. समझा क्या किया मैंने? 5 से मैंने वर्टिकली एक लाइन ड्रॉ की क्योंकि 5 years के 5 years की एज में बच्चे की हाइट कितनी है वो मुझे आइडेंटिफाई करनी थी. ठीक है, उससे मैंने लेफ्ट की तरफ एक लाइन बनाई एंड इट मेट द ग्राफ एट व्हाट पॉइंट? 100. तो 100 इज वॉट? 100 सेंटीमीटर. अच्छा, और एक चीज मैं लिखना भूल गया हूं यहां पे. आई विल जस्ट नोट इट ओवर हियर. दिस इज एज ब्रैकेट में इन ईयर्स और फिर एक एरो टूवर्ड्स राइट. एज इन ईयर्स ऐसा लिखना है तुम्हें भी. एज इन ईयर्स और वाई एक्सिस पे यू विल राइट 5 centimeters. Height in centimeters. Height in centimeters. तो मतलब 5 year की एज में बच्चे की हाइट कितनी थी? 100 centimeters. तो फर्स्ट आंसर मिल गया अपने को. The height of the child at the age of 5 years is 100 centimeters. How much taller was the child at the age of 10 than at the age of 6? 17 centimeters.
वेरी रूड एंड वेरी अनप्रोफेशनल. नॉट गलत किया आपने. अब मैं आपको कभी चांस नहीं दूंगा. सर इट वाज ऑन द स्केल मींस सर इट वाज गिवन 610 cm. वेरी स्मार्ट बट वी हैव टू रीड द ग्राफ. ठीक है, पहले रीड करना सीखो ग्राफ को. नहीं दिया होता तो कैसे करते हैं? ग्राफ पे करने ना करते हैं ना. मतलब अल्टीमेटली हमें ग्राफ सीखना है ना, या यहाँ से रेडीमेड आंसर्स निकालना है, ग्राफ सीखना है. तो मुझे बताओ ग्राफ पे 10 इयर्स की जब एज थी बच्चे की हाइट क्या थी? टेन इयर्स की एज पे कितनी हाइट थी बच्चे की? सॉरी 130. और 8 इयर्स की एज में कितनी थी? 120. 8 इयर्स ना 6 इयर्स 6 इयर्स 6 इयर्स में कितनी हाइट थी? 110. तो व्हाट इज द डिफरेंस? 20 व्हाट सेंटीमीटर्स. सो क्या पूछा है देखो, हाउ मच टॉलर वॉज द चाइल्ड एट द एज ऑफ 10 देन एट द एज ऑफ 6. मतलब दोनों की हाइट में क्या डिफरेंस था 10 इयर्स और 6 इयर्स की हाइट में? तो द आंसर इज 20 सेंटीमीटर. थर्ड क्वेश्चन, बिटवीन विच टू कंसेक्यूटिव पीरियड्स डिड द चाइल्ड ग्रो फास्टर? मतलब कौन सी एज में चाइल्ड की हाइट बिल्कुल फास्ट बढ़ी? एंड दैट अगेन यू कैन सी द ग्राफ. देखो मैं तुम्हें एक टेक्निक बताता हूं. जहां पे ये लाइन ग्राफ स्टीप हो जाता है, स्टीप, डू यू अंडरस्टैंड व्हाट यू मीन बाय स्टीप? स्टीप इज मोर वर्टिकल. स्टीप, सी दिस इज फ्लैट, दिस इज स्टीप, स्टीप स्टीप स्टीपर. जितना ऐसे वर्टिकल होगा उतना स्टीपनेस बढ़ेगी. तो स्टीपनेस जहां जहां पे ज्यादा है वहां पे ग्रोथ फास्ट होता है हमेशा. सो आई कैन सी द ग्रेटेस्ट स्टीपनेस बिटवीन टू एजेस. बताओ ग्रेटेस्ट स्टीपनेस बिटवीन टू एजेस. मैम 2 मिनट्स, आई एम डन ऑलरेडी. इज यू हैव क्लास मैम? अच्छा हाँ मैम, मेरे को चाहिए. सबका बहुत ही अलग है. आपका भी बाकी है? अच्छा, मेरा लास्ट चैप्टर है और फिर रिवीजन पूरा बाकी है. मेरा रिवीजन हो चुका है तो आप कल ले लीजिए, मैं वेडनेसडे. आपको लेना है वेडनेसडे को लेना तो आप कल ले लीजिए, मैं वेडनेसडे को ले लेता हूं. यू दैट्स व्हाई यू फिल इन देयर इफ यू वांट इट ना, तो हम लोग टाइम एडजस्ट कर लेंगे. आई फिल्ड बिकॉज़ आई डोंट नो योर टाइम ना, तो यू फिल योर टाइम देन आई विल चेंज माय टाइम. ओके, सो व्हाट दे विल डू, दे विल सिट फॉर माय क्लास देन योर क्लास देन माय क्लास. Or your class, then my class, then my class. Okay. So they will sit up to 7 o'clock. Okay. We have to do that. तो आप उसमें ही डाल दीजिए, मैं कर दूंगा चेंज. हाँ मैं चेंज कर दूंगा. हाँ हाँ मैम, नो प्रॉब्लम, नो प्रॉब्लम. या वेर इज द ग्राफ गोइंग मोस्ट स्टीप? हाउ डिड यू जज दैट? स्टीपनेस राइट, इट्स विजिबल. स्टीपनेस कोई मेजर मेजरेबल क्वांटिटी है, उसको मेजर कर सकते हैं. लेकिन यहाँ तो विजिबल है कि 4 to 6 में ये ग्राफ बहुत स्टीप हो गया है. सो स्टीपनेस विल आंसर दिस क्वेश्चन फॉर यू, दैट बिटवीन 4 to 6 ईयर्स द चाइल्ड ग्रू फास्टर. ठीक है, सो ये तुम्हारा ग्राफ है, ऐसे ही दिखता है राइट. उन्होंने किंक का यूज किया है, बट हम किंग का यूज नहीं भी करेंगे तो हमारा ग्राफ बहुत ही अच्छा बना है, उसमें कोई जरूरत नहीं है. एंड दिस इज द आंसर्स टू द क्वेश्चंस. कैन यू डू दिस? बोलो ना मैडम. अच्छा किंग क्यों यूज करते? देखो यहाँ पे जो डेटा था ना, कौन से नंबर से शुरू हुआ है? If it does not begin from 0 or any number closer to 0, then you use a kink and directly jump to that number. यहाँ तो 75 है और हमने उसको प्लॉट भी किया क्योंकि मैक्सिमम नंबर 130. ठीक है, बट अगर 750 होता तो और मैक्सिमम नंबर 1000 होता तो 0 से हम नहीं बना सकते,
10-20 करके डायरेक्टली, नो स्टार्ट फ्रॉम 500 और समथिंग और 700 और समथिंग. सो किंग का यूज होता है कि वी कैन डायरेक्टली स्किप सम नंबर्स एंड स्टार्ट फ्रॉम अ चोजन नंबर. दैट्स व्हाई वी यूज अ किंग. अभी कुछ बचा है चैप्टर्स कुछ मैथ्स में?